12 बज गए ना तो मेरी भूख जो है ना वो जाग गई है। लोग सोते और मेरी भूख जो जागती है। खैर मुझे ज़्यादा पंजाबी नहीं आती, बोलने की कोशिश करूँगी, आप लोगों ने समझना। अगर कहीं पे गलती होगी तो माफ़ कर दीजिएगा प्लीज़। पहले बता दिया है। यहाँ पे मैं बनाने लगी थी फ्राइज़। अच्छा इतनी भी आलस हो रही थी मुझे, मैंने छिलके भी नहीं उतारे इसके और मैंने ऐसे ही छील लिया और इसके छिलकों से अच्छे ही लग रहे थे। ये क्या कहते हैं, इस पर फ्लोर, कुछ कॉर्न फ्लोर, हाँ जी वो डाला था। कुटी हुई मिर्चें डाली, नमक थोड़ा सा डाला और ऑयल डाल के इनको तल लिया। इतने में टेस्टी बने थे। अच्छा फ्राइज़ हम बना लेते लेकिन हमें सॉस बनाना नहीं आता कि हम इसको किसके साथ यूज़ करें। और सॉरी पीछे मेरे रिश्तेदारों की आवाज़ आ रही, समझ रहे हो ना, आधी रात है। खैर यहाँ पे मैं सॉस बनाने लगी थी। गौर से देखे, मुझे बताना नहीं आता, अगर कहीं पे गलती हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा पूजा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने मिक्स की और बनाया। इतना कोई यम्मी बना था। बीमारी के बाद ऐसी चटपटी चीज़ें खाने का दिल करता है।